बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना एसबू जिला को येलो वार्निंग जारी कला पानीपाग विभाग सेपटे मारी आसुची बड़ बात्या याद। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपन देखुचंती नरसिम्हा क्रिएशन स्पेशल तेबे याकु नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आज रो वीडियो रे जानिबा ता पूर्वरु वीडियो गोटे लाइक करंतु जदि पारुचंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुचंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करहाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरा आस्तुवा बेल आइकन को बज रखतांतु। तबे घड़घड़ी वर्षा सह एसबू जिला को येलो वार्निंग जारी पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर और यार पार्श्ववर्ती अंचल सह उत्तर पश्चिम तत्संलग्न पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर एक घूर्णिबलय सक्रिय रही आगामी 24 घंटे वज्रपात सह वर्षा हो पारे। तेज बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयगढ़ गंजाम गजपति केन्दुझर मयूरभंज ढेंकानाल कंधमाल रायगड़ा कोरापुट और मालकानगिरी जिलार किछि अंचल में वज्रपात को दृष्टि रखी येलो वार्निंग जारी कर जाइछि। मयूरभंज बालेश्वर कंधमाल और गंजाम जिलार किछि अंचल में प्रबल वर्षावर संभावना सतर्क सूचना जारी कर जाइछि। आगामी 4 ରୁ 5 दिन मध्य देशर उत्तर पश्चिम भागर अनेक अंश और पार्श्ववर्ती केन्द्रीय अंचल किछि भागरु दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु अपसारण पर पानीपाग संपूर्ण अनुकूल रही। तेज गत 24 घंटे माथिली में सर्वाधिक 64 मिलीमीटर वर्षा होता बेले नयगढ़ में 58 मिलीमीटर पोलसर में 52.6 मिलीमीटर रेकर्ड होइछे। तेज गतकाली चांदबाली कोरापुट और बौद्ध में मध्यमरू प्रबल वर्षा होइथिला। तेज आसंता काली ठुरू वर्षार परिमाण बढ़ियो बोली कहुता बेले 1 तारिख ठू अति प्रबल वर्षा हेबो। सेपटे पुणी आसुची आउ एक बड़ बात्या इयान तेज मारी आसुची पुणी एक बड़ बात्या फ्लोरिडा को मारी आसुची इयान नामक एक सामुद्रिक झड़ एने राज्य में जरूरी परिस्थिति घोषणा कर जाइछे। सामुद्रिक झड़ इयान फल प्रबल वर्षावर संभव रही जहाँफल अनेक क्षयक्षति होगा नहीं आकलन कर तेज बर्तमान यह झड़ केमान द्वीपपुंज निकट में अतिक्रम कर क्यूबा ठारू 130 किलोमीटर दूर रही धीरे धीरे समुद्र मध्य यह बड़ गोटाई आहरी शक्तिशाली होउछे। तेबे यार प्रभाव में राति ठारू क्यूबार दक्षिण उपकूल में पवन बहिबा आरंभ करिछे। तेज आसंता काली फ्लोरिडार पश्चिम उपकूल में यह स्थलभाग छुईब बोली कहुचे। सेपटे संभाव्य झड़ को दृष्टि रखी आग को पदक्षेप नहीं फ्लोरिडा प्रशासन राज्य में रहुवा लोकों सतर्क रहा प्रशासन पक्षर निर्देश दी जाइए। बड़ विपर्ययर मुकाबला प्रशासन प्रस्तुत रही एपटे राज्य को पुणी अक्टोबर में बात्या भय बढ़ाऊे। तेज ये बर्तमान बड़ खबर जहाँकि पानीपाग को नहीं नुआ लाटेस्ट अपडेट रिपोर्ट आगो को अधिक डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आम चैनल सहित जोड़ी रहतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखा आउ एक नुआ भिडियो से पर्यंत मोर जय जगन्नाथ।